दोस्तों ये लड़का कहता है, सभी लोग ध्यान लगा के देखो, मेरी बकरी अब अंडा देगी। और फिर ये बकरी सच में अंडा देने लगती है। फिर ये लड़का कहता है, एक बार तुम खुद चेक कर लो, असली है या नकली। फिर ये लड़का अंडा फोड़कर कहता है, ये तो असली अंडा है। तब ये कहता है, आखिर बकरी अंडा कैसे दे सकती है? तब ये कहता है, ये बकरी 2 in 1 है, अंडा और दूध दोनों देती है। फिर ये कहता है, बताओ बकरी का कितना मांग रहे हो? तब ये कहता है, इसका 1 लाख मिल चुका है, उससे अधिक देकर ले जाओ। फिर ये कहता है, मैं 1.5 लाख दूंगा। फिर ये कहता है, मैं 2 लाख दूंगा। तभी ये सरपंच अपने मुंशी से कहता है, किस चीज का बोली लग रहा है? और फिर आकर कहता है, यहाँ क्या हो रहा है? तब ये कहता है, मेरे बकरी का बोली लग रहा है। फिर सरपंच कहता है, क्या खासियत है तेरे बकरी में? तब ये फिर से बकरी से अंडा निकाल के दिखाता है। तब ये चौधरी कहता है, ये तो असली अंडा है। तब मुंशी कहता है, इसको बेचकर आप तो रातों रात करोड़पति बन जाओगे। तब ये सरपंच कहता है, मैं इस बकरी के 5 लाख दूंगा। और फिर ये बकरी को खरीद लेता है और बकरी लेके घर चला जाता है। लेकिन अब जो हुआ, उसके पहले लड़कियों के वीडियो को तो लोग बिना पूछे लाइक कर देते हैं। पर आज देखते हैं कौन कौन अपनी प्यारी माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में आई लव मॉम लिखता है। फिर ये बकरी अंडा देना बंद कर देती है।